दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। और आज हम जानेंगे कि एसी में सर्विस कैसे करते हैं। तो हम निकल चुके हैं एसी की सर्विस के लिए। जो देखिए अजय भाई हैं हमारे साथ में, जो अजय भाई जा रहे हैं अजय भाई की गाड़ी से। और हम जाते हैं कस्टमर के यहाँ पे। कस्टमर का कॉल आया था हमारे पास एसी की सर्विसिंग के लिए गोदावरी ग्रीन से। तो ये गोदावरी ग्रीन में हम एंटर हो चुके हैं। आप देख पा रहे होंगे हमारी गाड़ी एंटर हो चुकी है और हम ये कस्टमर साइट पे आके रेडी हो गए हैं सर्विस करने के लिए। अभी हमारा जेट पंप है सर्विस वाला, तो ये हमने कंप्लीट कर लिया है बिल्कुल वॉशिंग के लिए। और ये हमारा आउटडोर भी खोल लिया है हमने। ये हमारे पास स्क्रू ड्राइवर है, कोर्डलेस मशीन से इसको फटाफट से ओपन करते हैं और ओपन करके इसको बढ़िया बेहतरीन सर्विस कर रहे हैं। ये देखिए इस तरह की सर्विस आपने बहुत कम ही देखी होगी और बहुत कम टेक्नीशियन करते हैं मार्केट में। तो बहुत कम लोग मिलेंगे जो इस तरह से ओपन करके अच्छे से सर्विस करने वाले। और हमारे अजय भाई हैं, ये ओपन करके ही सर्विस करते हैं और बढ़िया सर्विस करते हैं। और इनकी सर्विस एक बार कस्टमर करवा लेता है तो बार बार इनको बुलाता है। तो आप इनका तरीका भी देखिए, इनके पास टूल्स जो हैं वो टूल्स भी देखिए। बढ़िया एंगल लॉट इनने लगा ली है और ये एंगल लॉट से इसका ये देखिए प्रेशर बढ़िया एडजस्ट कर करके ये अच्छी तरीके से क्लीन कर रहे हैं। और काफ़ी सारी डस्ट इसमें कंटिन्यू निकलती जा रही है। पूरा आपको काला ही काला पानी दिख रहा होगा नीचे। ये देखिए फर्श पर। मुझे लगता है इसमें 2-3 साल से सर्विस ही नहीं हुई है। कस्टमर से भी हमने बातचीत करी थी तो कस्टमर का कहना था कि एसी की सर्विस तो हम रेगुलर करवाते हैं, पर जो टेक्नीशियन आते हैं वो आप जैसी सर्विस इस तरह से अच्छे से क्लीन करके नहीं जाते हैं। और हमारे अजय भाई जहाँ भी जाते हैं वो इस तरह से सर्विस करते हैं। और आप उनको देखिए पूरी जगह जगह से आपको कहीं भी डस्ट नहीं दिखेगी इसमें। देखिए दोस्तों कितनी मेहनत लगती है एसी की क्लीनिंग में। और जो बाहर के टेक्नीशियन आते हैं वो कितने जल्दी सर्विस करके चले जाते हैं। लगभग उनको आधे घंटा भी नहीं लगता है और आधे घंटे के अंदर अंदर में क्लीनिंग करके चले जाते हैं। इस तरह से ना कोई टेक्नीशियन मेहनत करता है और ना इतने अच्छे से क्लीनिंग करता है। और हम जो पैसा लेते हैं वो लीगल लेते हैं कस्टमरों से, कम पैसे में भी अच्छा काम करके देखते हैं और क्वालिटी वाला काम करके देते हैं। और बढ़िया जो हमारी एक बार सर्विसिंग हो जाती है तो कस्टमर को बिल्कुल पूरा एक सीजन आराम से निकल जाता है। बिना बीच में सर्विस करवाए भी आराम से एसी का मज़े कस्टमर ले सकता है आराम से। हम इतने बढ़िया से इसकी पूरी सर्विसिंग करते हैं। हमारे पास प्रॉपर टूल्स रहते हैं और जो प्रॉपर तरीका है प्रोफेशनल तरीके से ही इसकी क्लीनिंग करते हैं। आप भी देख पा रहे होंगे हमारे वीडियो में। मेहनत जरूर हमें लगी, कम से कम हमें 1-2 घंटा लग जाएगा इसमें सर्विस करने में, 1 से 1.5 घंटे के आसपास। क्योंकि हमने आउटडोर भी इसको बाहर निकाल लिया है, बाहर खोल के ही कर रहे हैं। और हम इंडोर को भी इसी तरह से क्लीन करेंगे। आपको आगे इंडोर को भी हम बताएंगे कैसे क्लीन करना है। पहले इसकी आउटडोर की हम डस्ट निकाल लेते हैं। एक डस्ट पार्टिकल आपको दिख पा रहे होंगे कितनी ज़्यादा गंदे, पूरा काला काला पानी पड़ गया है। और फाइनली हमने इसको एक बार इसको धोने के बाद हमारे पास एसी का क्लीनर था, वो क्लीनर का भी यूज करेंगे क्योंकि इसमें ज़्यादा गंदा दिख रहा है हमें। वैसे कम गंदी में यूज नहीं करते हैं, लेकिन इसमें कुछ ज़्यादा गंदगी के कारण हम एसी का क्लीनर भी यूज कर रहे हैं। फाइनली गाइस हमने इसमें क्लीनर डाला तो आप देख पा रहे होंगे इसमें कितना झाग बन रहा है और कितना मैल आपको ऊपर ही दिख रहा होगा। एक मैल की परत बन गई है और इसी मैल के परत के कारण कूलिंग भी कम आ रही थी और बिजली भी ज़्यादा ये ले रहा था। कस्टमर का कहना था ये लोड लेके चल रहा है और बहुत कम कूलिंग इसमें आ रही है। तो आप देख सकते हैं गाइस, अगर आपके पास भी एसी है और आपने अगर इस तरह से प्रॉपर इसकी सर्विसिंग नहीं करवाई तो आपका एसी भी से आप परेशान रहेंगे, कूलिंग भी कम करेगा और बिजली भी ज़्यादा लेगा। अगर आपको भी प्रॉपर क्लीनिंग करवाना है तो इसी तरह से कोई भी टेक्नीशियन हो आप इसी तरह से करवा सकते हैं। उनको बोल सकते हैं कि ओपन करके करें और जेट पंप से करें, मशीन से करें। और ज़्यादा गंदा है तो एसी क्लीनर का भी यूज करें, जो एक लिक्विड आता है क्लीनिंग करने वाला, उसका भी यूज करें। उससे ये सारी गंदगी साफ़ हो जाती है प्रॉपर तरीके से। तो आप ये देख पा रहे होंगे हमने पूरी प्रॉपर तरीके से इसमें हमने डबल से भी क्लीनर का यूज कर दिया है। महंगा पड़ता है, थोड़ा कॉस्टली रहता है, लेकिन हम प्रॉपर क्लीनिंग करते हैं और उसका यूज भी प्रॉपर करते हैं क्लीनर का भी। वो जो लोकल नए नए टेक्नीशियन होते हैं वो तो महंगे के चक्कर में इसका यूज ही नहीं करते हैं और चले जाते हैं ऐसे ही नॉर्मल पानी से वॉश करके। लेकिन प्रॉपर तरीके से करोगे तो एसी भी अच्छा साफ़ होगा और क्लीनिंग भी प्रॉपर होगी। आप पैसे ले रहे हो तो उसका काम भी प्रॉपर होना चाहिए कस्टमर का।
तो फाइनली गाइस हम आपको बता रहे हैं ये हमारा धुल के कंप्लीट हो गया और बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो गया है, बिल्कुल चमचमा गया है नए की तरह। ये देखिए फिन से इसकी बिल्कुल एक भी डस्ट पार्टिकल इसके अंदर नहीं है, बिल्कुल नया जैसा इसमें चमक आ गई है। आप देख पा रहे होंगे, इसको मैं आपको दिखा रहा हूँ जूम कर करके, बिल्कुल नया जैसा ये दिखने लगा है। तो फाइनली हमने ये आउटडोर को लगभग कंप्लीट कर लिया है, क्लीन कर लिया है। अब हम आ जाते हैं इंडोर पर। भाई जा चुके हैं। तो इंडोर को सबसे पहले खोलते हैं हम, इसकी ये रोटेटिंग ब्लेड खोलते हैं, लैब ब्लेड बोलते हैं इसको, उसको रिमूव करते हैं। और इसके बाद फिर इसका ये ऊपर का ये कवर ओपन करते हैं इसको और फिल्टर देखते हैं। देखिए ये फिल्टर की हालत भी मैं आपको दिखा देता हूँ, पूरा काला पड़ गया, पूरा चौक हो गया, ये पूरा डस्ट पार्टिकल इन फिल्टरों का है, ये आप देख सकते हैं। ये देखिए इस तरह से पूरे काले पड़ जाते हैं। तो ये पूरा बहुत बुरी तरीके से चौक पड़ा हुआ है। अब हमने इसको एक एक करके खोल रहे हैं, सब फिल्टर वगैरह सब हमने खोल चुके हैं, हटा चुके हैं। ये इसका एसी का जो कैबिनेट है इसको भी हम जल्दी से इसके ओपन करके कैबिनेट को भी बाहर कर लेते हैं। तो चलिए हमने स्क्रू सब ओपन कर लिए हैं और इसका डिस्प्ले वगैरह भी हमने निकाल दिया है। अब इसके कैबिनेट के लॉक रहते हैं पीछे से, वो लॉक को हम रिमूव करके और इसको ओपन करते हैं। आगे की तरफ इसको खींचेंगे तो ये बाहर आ जाता है इजीली, ये बाहर आ गया है। और अब ये फाइनली हमारा एसी बचा हुआ है। तो पहले हम एसी को क्लीन करने से पहले इसका जो फ़िल्टर वगैरह है कैबिनेट, इसको हम अच्छी तरीके से जेट पंप से ही क्लीन करेंगे ताकि इसकी सारी डस्ट रिमूव हो जाए। इसके बाद हम अंदर का क्लीन करते हैं, अंदर का यूनिट। पहले सबसे पहले हम ये इसके बाहर के फ़िल्टर वगैरह साफ़ कर लेते हैं। देख पा रहे होंगे कितनी गंदगी निकली है, पूरा काला पड़ा था और ये क्लीन होने के बाद ये पूरा एकदम चमचमा गया है, एकदम चमक गया है। और डस्ट को भी हम साथ साथ में फर्श की डस्ट को भी हम साफ़ करते जा रहे हैं ताकि ज़्यादा डस्ट उसको फर्श पे ना दिखे। पूरा साफ़ सफाई का वैसे ध्यान रखते हुए आगे बढ़ रहे हैं। और ये हमने इसका कैबिनेट है, इसको भी बढ़िया क्लीन कर लिया है, इसको भी चमचमा दिया है बेहतरीन तरीके से, इसकी भी क्लीनिंग कर दी है हमने। इसको अच्छा जेट से अच्छे तेज स्प्रे करके तेज स्पीड में पानी से इसका स्प्रे मारा है। इसका पूरा जो भी डस्ट मेल चिपका हुआ था सब ख़त्म कर दिया है, लगभग पूरा ही हट गया है। ये देख पा रहे होंगे, इस तरह से आप भी करवा सकते हैं। और अब हम अंदर की यूनिट की क्लीनिंग करने के लिए जा रहे हैं। तो सबसे पहले ये इसका ये कवर है, इसको कवर को लगा लेते हैं ताकि ये फर्श पे मतलब कमरे में पानी इसकी वजह से नहीं आएगा, नहीं तो पूरा रूम गंदा हो जाएगा अगर इसको नहीं लगाते हैं। बहुत से टेक्नीशियन बिना लगाए भी सर्विसिंग करने आते हैं, इसको लगाते नहीं है, पूरा रूम गंदा करके चले जाते हैं। लेकिन इसको लगाना बहुत ज़रूरी होता है, रूम गंदा नहीं होता है। तो फाइनली हमने इसको लगा दिया है और लगाने के बाद हम ये डस्ट बता रहे हैं कितनी डस्ट है इस पर एवापोरेटर कॉइल पे। और हम इसको धोने के बाद आपको दिखाएंगे, क्लीन होने के बाद की कंडीशन भी आपको चेक कराएंगे। तो चलिए इसको शुरू करते हैं फटाफट से। हम इसको क्लीनिंग में करने शुरू कर दिया है हमने। इसका जो ब्लोअर है, ब्लोअर में भी काफ़ी डस्ट लगी हुई थी, तो सबसे पहले हमने ब्लोअर को क्लीन करा। तो आप देख पा रहे होंगे कितना सारा गंदा पानी इसमें से निकल रहा है, पूरा ब्लोअर भी चौक पड़ा हुआ था। और अब हम इसमें ये रॉड लगा के, एंगल रॉड, और इसको बढ़िया अच्छे तरीके से इसमें प्रेशर से पानी मार रहे हैं और प्रेशर से ये क्लीनिंग कर रहे हैं। तो इसकी डस्ट मेस्ट प्रॉपर तरीके से निकल रही है, पूरा काला काला पानी इसमें निकल रहा है। और दोस्तों क्लीनिंग तो हो गया है। इसके बाद ये आउटडोर रखा हुआ था ओपन, इसको हम अब इसको फाइनली पैक करने जा रहे हैं स्क्रू लगा के, और इसको इसकी जगह पे फिट करेंगे। और फिट करने के बाद हमने ये अंदर का भी यूनिट फिट कर दिया। पूरा कंप्लीट करने के बाद कूलिंग चेक कर रहे हैं, तो कूलिंग भी दोस्तों बहुत बढ़िया कूलिंग आ रही है इसमें, और बढ़िया प्रॉपर काम कर रहा है और नया जैसा काम करने लगा है। दोस्तों अगर आपको भी वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू।